अस्सलामुअलैकुम गाइस जैसे कि आप लोग जानते हो जुगाड़ी बाबा के चैनल पे छोटे मोटे मैं काम करता रहता हूँ। तो यह तवा फिलहाल यूज़ में ही था और माशाल्लाह तवा सही साफ कंडीशन में है। इसको मैं भी सेट कर रहा हूँ। ये टूट गया था, अब इसको मैंने हल्का फुल्का जो है ना पहले ऑलरेडी साफ कर दिया है। तो जैसे कि ये हल्का फुल्का जो इसकी चिकनाहट होती है ना वो साफ करो। साफ करने के बाद जो है आप इसको अच्छे से किनारे को बिठा के इसके ऊपर ये हल्का सा कील टाइप का रखेंगे जिससे आपका ऐसे बिठा के तो हल्की सी चोट मारेंगे जैसे इसके अंदर जल्दी जैसे इसके अंदर बैठ जाए। बैठने के बाद इसको उठा के ये जो वाशल है कील हटा के फिर इसको थोड़ा सा मजबूत हो नीचे से अब जो है दूसरे को टाइट कर देखो अब कैसे बेहतर होगा। ये है हमारा जुगाड़ कि ये आपका जो है ज़्यादातर ये चीज़ें जो है काम आती है। अक्सर लोग यूज़ छोड़ना इस्तेमाल करना छोड़ देते हैं या फिर हैंडल वगैरह हटा देते हैं। तो चल रहे तो जैसे कि ये देखें अभी माशाल्लाह जो है पहले से समझो अभी 0 मीटर दोबारा हो गया था। अब कोई इसमें वो नहीं है, कोई लचक नहीं है। ये चेक करें हैंडल बल्कि खुद ही हिल रहे। तो टूटो कंडीशन सही है। और ये है हमारा जुगाड़ आज का जुगाड़ी बाबा के चैनल पे। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफिज़। अल्लाह ताला आपको अपनी हिफ्ज़ मान में रखे। और प्लीज़ वीडियो पूरी वॉच करना, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करना, कमेंट्स करना कि ये जुगाड़ कैसा रहा। अल्लाह हाफिज़।